गाइस वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। तो गाइस मेरा न्यू व्लॉग आज आ चुका है। 11:30 पे अपलोड हो जाएगा गाइस। आज सुबह मेरे साथ सीन ये हुआ है कि मैं सो रहा था और मेरी नेक होती है गर्दन, वो उसमें क्रैक आ गया। तो अभी मेरी नस पे नस चला गई है, तो बड़ी तकलीफ हो रही है। अभी दिन को डॉक्टर के पास जाएंगे। क्रिटिकल नहीं है, लेकिन थोड़ी तकलीफ है ज़्यादा। तो अम्मी ने ट्यूब वगैरह लगाया है। तो यार आज तो मैं इसी सोफे में बैठ के अपलोड करूँगा वीडियो। पंखा देखो, लाइट वाले ने लाइट ली है बहुत ज़ोर की। तो क्या बताऊँ यार, आज कंप्यूटर भी नहीं खुला हुआ। मैंने आपको दिखाया थोड़ा साइड टेबल लेके आते हैं, उसके बाद वही टांगे रखते हैं। फिर आपको सब ब्लॉग बना दूँगा। कैसे रखते हैं, जोलिन कर लेते हैं यहाँ से। थैंक यू गाइस। कल मैंने जो अपना फर्स्ट अपलोड किया था शॉर्ट, उसके आपने ब्लॉग कल जो है अपलोड किया था, आपने उसके शॉर्ट में आप लोगों ने 30 व्यूज़ कंप्लीट कर दिए। तो गाइस थैंक यू आप लोगों का यार। आप जैसे फैन अल्लाह सबको दे। और अभी ट्रैवलिंग व्लॉग आएंगे, अभी शुरू हुए हैं अभी व्लॉग। और जिन्हें समझे कि अभी व्लॉग आएंगे नहीं, अभी बहुत व्लॉग आएंगे। तो अभी थोड़ा सोते हैं गाइस। गाइस 11:10 हो रहे हैं अभी। तो करते हैं थोड़ा व्लॉग को